हेलो दोस्तों, मैं हूँ सुप्रा और वेदिक्स.in पे आपका स्वागत है। आज मैं आपको बनाना सिखाऊंगी पम्पकिन वॉलनट केक। पम्पकिन बहुत ही टेस्टी होता है और उसकी बहुत सारी रेसिपीज़ बनाई जाती है। इंडिया में जनरली ये सब्ज़ी की तरह बनाया जाता है, लेकिन फॉरेन कंट्रीज़ में इसका केक या फिर मफ़िन्स बनाते हैं लोग। और ये बहुत ही हेल्दी होता है, बहुत डिलीशियस होता है। मैंने सोचा मैं भी ट्राई करूँ, तो मैंने बना दिया और ये बहुत ही टेस्टी डिलीशियस था। तो आइए बनाना स्टार्ट करते हैं। लेकिन दोस्तों, उससे पहले मैं आपको एक इंटरेस्टिंग सी स्टोरी बताना चाहूँगी। एक स्टोरी है जिसका नाम है स्टिंगी जैक। और ये पम्पकिन की स्टोरी आपने हेलोइन में देखा होगा। बहुत टाइम लैंप डाल के पम्पकिन के अंदर वो लोग घर के बाहर सजाते हैं। तो एक आयरिश और स्कॉटलैंड की एक स्टोरी है कि लोग क्यों ऐसा करना स्टार्ट किए थे वहाँ पे। तो एक बार एक स्टिंगी जैक था, वो एक बार डेविल को इनवाइट किया और कहता है कि आप मेरे साथ आओ, ड्रिंक करेंगे हम लोग साथ में बैठ के। उन दोनों ने साथ में ड्रिंक किया, लेकिन पैसे थे नहीं। तो उसने कहा कि डेविल, आप क्वाइन बन जाओ, मैं आपको फिर से रिटर्न कर दूंगा, पैसे से मैं ख़रीद के लाऊंगा दारू और ड्रिंक और फिर आपको चेंज कर दूंगा। वो गया और वो कन्वर्ट हो गया। लेकिन उसने क्या किया कि एक मान्यता है वहाँ पे, आयरिश लोगों की मान्यता है कि अगर आप सिल्वर कॉइन रखोगे और सिल्वर क्रॉस रखोगे और उसके साथ कुछ भी डेविल उसके सामने रहेगा, तो वो कभी भी वो कॉइन जो होगा कन्वर्ट नहीं होगा। तो उसने यही किया, अपने पॉकेट में उस कॉइन को रख दिया। फिर डेविल ने कहा कि मुझे फ्री कर दो। तो उसने कहा कि ठीक है, मैं फ्री कर दूंगा, लेकिन उसका एक शर्त है कि तुम मुझे 1 साल तक मुझे कोई भी प्रॉब्लम नहीं पहुंचाओगे, तुम 1 साल तक मेरे पास आओगे ही नहीं। तो वो चला गया। फिर 1 साल बाद डेविल फिर से उसके पास आया और कहने लगा कि नाउ आई नीड योर सोल। तो उसने कहा कि ठीक है, सबसे पहले सोल लेने से पहले पेड़ पे चढ़ जाओ और फ्रूट्स खाते हम लोग। तो वो पेड़ पे चढ़ गया और फ्रूट्स खाने लगा। तो बार्क जो था पेड़ का, उस पे उसने क्रॉस कार्व कर दिया। और जैसे ही क्रॉस बनाया जैक ने, तो वो अब नीचे उतर ही नहीं पा रहा था। फिर उसने कहा कि मैं एक शर्त पे तुम्हें छोड़ दूंगा, फ्री कर दूंगा, अगर तुम मुझे 10 साल तक परेशान नहीं करोगे और बाद में जब मेरी डेथ हो जाएगी तो तुम मेरे जो सोल है उसको क्लेम नहीं करोगे, यानी कि अपने वश में मेरे आत्मा को नहीं रखोगे। तो डेविल कहा ओके, मैं मान जाता हूँ। तो फिर उसने उससे फ्री कर दिया। कुछ समय बाद जब जैक मर गया, तो वो जब गॉड के पास गया, तो गॉड ने कहा कि ये तो बहुत अजीब सा सोल है, मैं इसको अपने पास नहीं रखूँगा। तो फिर वो डेविल तो रख नहीं सकता था, तो हेल में वो जा नहीं सकता था। तो डेविल ने क्या किया कि उससे एक लाइट दिया, लैम्प, जिसे उसने टर्निप में रख के और वो घूमने लगा। अंधेरी रात थी तो उसने सोचा मैं क्या करूं, तो वो घूमने लगा उस तरह से, हाथ में टर्निप के अंदर उस कोल को रख के। उस कोल में बहुत सारा फ्लेम था। तो लोग क्या करते हैं कि अपने घरों के बाहर उस पम्पकिन को रख देते हैं ताकि, और उसमें लाइट डाल देते हैं ताकि जो भी निगेटिव आत्मा हो, स्केरी स्केरी फेस बना देते हैं, उस पर कार्व कर देते हैं ताकि डेविल जो हो या फिर स्टिंगी जैक जो हो वो वहाँ पे ना आए और उससे परेशान ना करे। तो ऐसी एक स्टोरी स्कॉटलैंड और आयरलैंड में फेमस है। तो चलिए बनाना स्टार्ट करते हैं। लेकिन दोस्तों, उससे पहले हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, हमारे फेसबुक पेज को लाइक कीजिए और हमें इंस्टाग्राम पे फॉलो कीजिए, ताकि ऐसी ही बेहतरीन रेसिपीज़ मैं आपके लिए ला सकूं। थैंक यू दोस्तों। पम्पकिन को बॉयल करके उससे पील ऑफ करके और फिर उससे हम ग्राइंडिंग जार में डाल देंगे और उससे पीस लेंगे। अब एक कंटेनर लेंगे और उस पर एक सीव रख के 1.5 कप हम इसमें होल व्हीट आटा लेंगे और साथ ही में उसमें हम बेकिंग पाउडर, बेकिंग सोडा मिला के और उसे सीव कर लेंगे। अब एक दूसरे कंटेनर में 2 टेबलस्पून के करीब हम घी डालेंगे और उसमें डेमेरारे शुगर डाल के उससे हम व्हिप कर लेंगे। अगर यहाँ पे आपको व्हिपिंग में टाइम लग रहा है तो आप इसे ग्राइंड भी कर सकते हैं।
अब हम उस मिक्सचर को ड्राई इंग्रेडिएंट्स के साथ मिला के और उसमें दूध के साथ उसे मिक्स करेंगे। आप यहाँ पे पानी का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। फिर जो पंपकिन पेस्ट है उसे हम मिक्स करेंगे और whip कर लेंगे। अब उसी कंटेनर में हमें थोड़ा सा कंडेंस्ड मिल्क मिलाना है। साथ ही में हम अगर चाहें तो कोई भी ड्राई फ्रूट्स डाल सकते हैं। मैं इसे पंपकिन वॉलनट केक का नाम दे रही हूँ, इसलिए मैंने वॉलनट डाला है इसमें। और फिर उससे मिला लेंगे और whip कर लेंगे। वेनिला एसेंस भी डाल लेंगे उसमें और उसे अच्छे से whip कर लेंगे। अब हमारा जो केक बैटर है वो रेडी है। अब केक टिन को हम अच्छे से उसमें बटर पेपर लगा के उससे तैयार कर लेंगे। अब उसमें हम जो भी मिक्सचर हमने बनाया है उससे ट्रांसफ़र कर लेंगे। सिमिलरली हम लोग एक कप केक मोल्ड भी लेंगे और उसमें भी बैटर ट्रांसफ़र कर लेंगे और उससे बेक करेंगे। हमारा केक बिल्कुल तैयार हो चुका है। तो दोस्तों आप भी बनाइए और अपने एक्सपीरियंस हमारे साथ ज़रूर शेयर कीजिए। देखिए हमारा कपकेक्स भी बनके तैयार हो गया है। थैंक यू दोस्तों।